Welcome back. We have 5 more overs to go before the decisive score. Now, will Karnataka Bulldozers have a very clean sweep, or will there be a fighting chance for our Bengal Tigers here? Let's find out from the captain itself. We have Jisshu here. Hello there. Do you think we still have a fighting chance of that? No way. Very honest, I must say here. But what would you have to say for the team playing now and how they have shown their sportsmanship today? Look, Karnataka team was always very good, and they have, they play proper cricket, and they're very. I guess that they're trained cricketers also in the team, but they're all actors. That's what we know. We need to back up. We need to get some cricketers inside the team, and then make them act and all. Put some cricketers inside of the actors and get them on the field. But if there's anything differently you could have done today, what would that be? The last 5 overs were very crucial, and they scored a really good runs, and they put up a good total. And the last 5 overs was really bad for us when we were bowling. So I think the last 5 overs, if we could have restrained them within 200, there would have been a chance. And did you have any particular hopes from a particular player? Look, I always believe it's a teamwork, and all right, got to go back upstairs now. That's where the action is. Sudhir is in the action once again. He always picks up wickets. He just tosses it up. Doesn't look like a top-class cricketer, but he is very effective. Look at that action. That dipping ball from round the stumps creates problems. Even on this super pitch, it's hard to get him out of the park. There you go. Kya baat hai. The Sandy can match him in size, but can't match him in width today. Sandy out for 1, it's 100 for 7. And you're back with me. Now, for a second when the ball came this side, I really thought it was going to hit my head and you would have that kind of reaction, but Jisshu tells me he would have saved me, wouldn't you? I would have, yeah. It was coming directly towards me only. My savior right here in terms of the Bengal Tiger captain. Now, if at all there's some learning here from today, what would be the mantra for the future? We have to improve in our the bowling section. I think we need to improve a lot. We have a decent batting side, but 250 was a huge total. Mentally, we were like really blocked. In spite of everybody telling each other that no, not a problem, 250 we can do it. But everybody, I guess, were back of the 9. Everybody knew that 250 is a huge total. So I think we need to back up from on the bowling section. So all I can say is pat on the back for giving it your best, and the rest will just improve from here on. So thank you very much for joining us, and we'll get back to the commentary because it's the last few balls now. It's 102 for 7. तो ट्रिपल एक्स एनर्जी ड्रिंक CCL पावर्ड बाय पार्ले 2020 कुकीज में बंगाल टाइगर्स का सफर यहीं पे लगभग समाप्त हो ही जाएगा. बिग ब्रदर फाउंडेशन, जिन्होंने हर रन के लिए CCL 2015 में 1000 रुपए की डोनेशन प्रॉमिस की है, वो काफ़ी खुश होंगे आज के पूरे प्रदर्शन से. 350 से ज़्यादा रन बन चुके हैं. कमेंट्री बॉक्स में मैं हूं दिवान सेन, मेरे साथ हैं अमोल मुजुमदार. एक चौका लगा है और थोड़ी सी खुशी ज़रूर मिलेगी बंगाल टाइगर्स के फैंस को, लेकिन आज का दिन रहा है कर्नाटका बुलडोजर्स के नाम. इसमें कोई शक नहीं, पर थोड़ी सी राहत मिलेगी इस शॉट से. ऊपर डाली हुई गेंद और सीधी मार दी बॉलर के बिल्कुल पीछे.
वाइड गेंद। और जैसे हमेशा खेल में या जीवन में कभी भी कहा जाता है कि डार्क क्लाउड्स में हमेशा सिल्वर लाइनिंग ढूंढने चाहिए, तो उस तरीके से जैसे देवराज यहाँ पे खेल रहे हैं वो एक सिल्वर लाइनिंग सा बन चुका है। 3 चौकों की मदद से 23 गेंदों पे 27 रन, अब 28-24 गेंदों पे, लेकिन पूरी तरह से बहुत प्रोफेशनल परफॉर्मेंस। और कर्नाटका बुलडोजर्स को रोकना बहुत मुश्किल होगा, क्योंकि जैसा इस बंगाल टाइगर्स के पारी में हमने देखा है, गेंदबाजी भी बहुत मजबूत है। बिल्कुल मजबूत, और उनकी बल्लेबाजी की तो क्या कहने। मारना चाहते थे स्वीप पर, अंदरूनी किनारा लगा और रोक दी गई। यहाँ पर शॉट फाइन लेग, दूसरी रन लेना चाहते हैं और आसानी से कंप्लीट कर जाएंगे। जैसे हम कह रहे थे, कर्नाटका बुलडोजर्स ने बिल्कुल डोमिनेट किया ये गेम, और एक ये देखकर बड़ी खुशी हुई कि एक टीम सिर्फ बल्लेबाजी में नहीं पर गेंदबाजी में भी वो डोमिनेट कर रहे हैं। जो इंटेंसिटी लेवल है उसको गिराया नहीं है। आप फील्डिंग देखिए, गेंदबाजी देखिए, और एक सैयद किरमानी जब हमारे कमेंट्री बॉक्स में मौजूद थे, एक अच्छी बात कही उन्होंने कि लीडरशिप जो होती है वो काफ़ी अहम होती है ऐसे मैचों में। 100 हार्ट्स इनिशिएटिव in the air, someone coming underneath. Oh, that's a difficult one. Always difficult when that ball goes up in the air behind your head. सुधीर थे वहां पे फील्डर, और उनके लिए थोड़ी सी मुश्किल जरूर थी। खुद को सेटअप करने में कामयाब नहीं हो पाए, जजमेंट करने की पूरी कोशिश, लेकिन आखिरकार बस अगर फुटबॉल के गोलकीपर होते तो शायद गोल हो जाता। आखिरी गेंद 17वें ओवर की, 113 पे 7 बंगाल टाइगर्स। क्या पूरे 20 ओवर खेल पाएगी ये टीम? ओवर की समाप्ति 113 पे 7। तुरंत लॉग ऑन कीजिए hridaya.com और सेव अ लाइफ 100 हार्ट्स इनिशिएटिव, one of many charitable initiatives which are associated with the XXX energy drink celebrity cricket league powered by Parle 2020 cookies। एक और नीडलेस एक्स्ट्रा रन, और शायद इसी एक चीज पे हम कह सकते हैं अमोल की थोड़ी सी मायूसी होगी कि कर्नाटका बुलडोजर्स ने कुछ एक्स्ट्रा डिलीवरीज बहुत की हैं। अगर आप निटपिकी कोच या कप्तान रहें तो आप जरूर कहेंगे कि बाकी के गेंदबाजों को अनुशासित गेंदबाजी करें। कोई और दिन, कोई और मजबूत टीम इसका पूरा फायदा उठा सकते हैं। यहां पे एक बेहतरीन शॉट, चौका मिलेगा। लाजवाब शॉट, और जैसे आपने कहा एक सिल्वर लाइनिंग जो है बंगाल टाइगर्स की टीम में, वो है देवराज। 33 रन्स बनाकर नाबाद है। बढ़िया शॉट। जी हाँ, आप काफी बोल रहे थे कि जो एक्स्ट्रास जो है वो थोड़े से ज्यादा। एक और बड़ा शॉट जरूर, लेकिन यहां पे फील्डर तैनात प्रदीप के रूप में। एक 119 पे 7, जिसमें टॉप स्कोरर रहे हैं देवराज। 34 रन उन्होंने बनाए, यूसुफ ने 25 रन बनाए, यानी एक भी अर्धशतकीय पारी नहीं रही है। अगर आप 256 का सामना कर रहे हैं तो कम से कम एक बड़ा स्कोर करना बहुत बहुत जरूरी है, लेकिन वो इस टीम के लिए बिल्कुल नहीं आया है। ये जो शॉट खेला अभी, उसको बयां करते हुए बड़ी मुश्किल आ सकती है, पर हम जिसकी जिक्र कर रहे थे
इनिंग्स के एक्स्ट्रास 23, 22, 5, लेग बाइज 6, 10 वाइड और 2 नो बॉल, तो 12 गेंदे यानी कि 2 ओवर अतिरिक्त डाल चुके हैं। जी हाँ, और पूरी पारी में कुल मिला के 3rd हाईएस्ट स्कोरर हैं एक्स्ट्रास, सनरीज जिन्हें कहा जाता है कभी कभी। कभी आप सेमीफाइनल में ऐसी गलती कर दें तो आपको खामियाजा भुगतना पड़ेगा। अच्छी गेंद, 122 पे 7। एक गेंद अभी भी बची हुई, आखिरी गेंद होगी है सुधीर की। 3.5 ओवर में 23 रन देके 2 विकेट, यानी बहुत किफायती गेंदबाजी, साथ साथ 2 विकेट्स भी, यानी टीम का भरपूर आज सहारा दिया है स्पिन बॉलिंग के साथ सुधीर ने। 1 रन आखिरी गेंद पे, 4 ओवर में उन्होंने 24 रन दिए हैं, 123 पे 7।